गाइस हम लोग फिर से आ गए एक नए ब्लॉग लेके, ठीक है। आज लोग अबे थोड़ा सा बचते ना, दिक्कत होता है। पहले एक चीज बनाऊंगा आज लोग हम बिया बनाऊंगा, ठीक है। उससे तो अब देखना क्या चीज हो। कैसा बनाऊंगा, पानी में चढ़ेंगे, ठीक है। उसके पानी में चढ़ेंगे। तो गाइस हम लोग आ गया फिर से। हम भला बनाते नदी में चढ़ेंगे, मतलब यहाँ पे चढ़ेंगे, ठीक है। देख रहे हो तो वहाँ पे चढ़ेंगे। तो एक समस्या दिक्कत हो गया, और एक जन का वजन ले पा रहा है, 2 जन की नहीं ला पा रहा है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, चलो देखते हैं कैसा होता है, ट्राई करके देखता है। क्या बोलता है गुल्लू? चलो गाइस, तो गाइस चलो देखता है। तो गाइस हो गया मेरा भेला। चलो ट्राई करते हैं। अभी तक छोटा पानी है, पानी अरे कहना क्या चाहते हो के अंदर। चलो बहुत ही मजा आया उसमें जाके, ठीक है। अब गुल्लू भाई जा रहे हैं, ठीक है। अब देखो, अब अच्छा है, बस एक जन का वजन ले सकता है। मेरे से गलती है, अगली बार तो शायद बनाऊंगा, ठीक से बनाऊंगा। तो गाइस चलो देखते हैं। म्यूजिक।
इस देखो भला कुछ इस तरह सा है देखने में, ठीक है। देख सकते हो कुछ इस तरह से है। तो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट करना। तो टाटा बाय बाय गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना। अच्छा लगा तो कमेंट करना। टाटा बाय बाय गाइस।